नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल एएसएल हेल्थ एडवाइस में एक बार फिर से मैं आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे खर्राटों की समस्या के बारे में। हम बात करेंगे खर्राटे क्यों आते हैं और इन खर्राटों को दूर करने के कौन से 10 घरेलू रामबाण उपाय हैं, उन सब के बारे में हम बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए हुए लाल बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें व बगल में दिए गए बेल के आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारी सभी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास तक पहुंचते रहे। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं खर्राटे आते क्यों हैं। जब मुंह और नाक के अंदर से निकलने वाला रास्ता रुक जाता है या ये कम हो जाता है तब खर्राटे की स्थिति पैदा होती है। सांस के बहाव कम होने के कारण खर्राटे पैदा होते हैं और इसके भी दो कारण हो सकते हैं। नंबर 1, नाक के रास्ते में रुकावट। कुछ लोगों को खर्राटे सर्दी के दिनों में या साइनस की प्रॉब्लम की वजह से ज्यादा आते हैं। नाक में प्रॉब्लम होना मतलब नाक के हिस्सों को नाक के जो दो हिस्से होते हैं उनको बांटने वाली हड्डी अगर वो टेढ़ी मेढ़ी हो जाए, इस प्रॉब्लम को सेप्टम भी कहते हैं, तो इसकी वजह से सांस लेने में प्रॉब्लम शुरू होती है, जिसकी वजह से खर्राटे पैदा होते हैं। इसका दूसरा मुख्य कारण है मांसपेशियों का कमजोर होना। जब गले की मांसपेशियां कहिए या फिर जीभ की मांसपेशियां ये कमजोर हो जाती हैं, स्थिर हो जाती हैं, तो ऐसे में भी सांस के रास्ते में रुकावट पैदा होती है। जनरली एज के बढ़ने के साथ साथ भी ये प्रॉब्लम पैदा होती है। तो ये दो मुख्य कारण है दोस्तों जिनकी वजह से खर्राटे की समस्या। अब बात करते हैं इन 10 उपायों की जिनको अपनाकर आप खर्राटे की समस्या को बाय बाय बोल सकते हैं। नंबर 1 दोस्तों, सबसे इम्पोर्टेंट जो चमत्कारिक जिसका उपाय बोल सकते हैं वो आपके सोने की पोजीशन। आप किस पोजीशन में सो रहे हैं ये भी खर्राटों के लिए एक बहुत बड़ा कारण बनता है। इसलिए आप हमेशा बाई पोजीशन, बाई करवट लेके सोएं और आप देखेंगे बहुत जल्दी आपको खर्राटों की समस्या से निजात मिलेगी। दूसरे नंबर पर दोस्तों, लहसुन व सरसों के तेल से मालिश करें। लहसुन व सरसों के तेल से मालिश करने से सांस लेने की जो रुकावट होती है वो दूर हो जाएगी। इससे आप अपनी छाती वो गले में मालिश करें, इससे जो आपके सांस का रास्ता है वो बिल्कुल साफ हो जाएगा। तीसरे नंबर पर शहद का लगातार सेवन करते रहने से खर्राटे की समस्या कम हो जाती है। डेली कम से कम 2 से 3 चम्मच शहद खाएं। रात को सोने से पहले 1 चम्मच शहद जरूर लें। चौथा जो उपाय है वह मोटापा। अगर आपका वजन ज़्यादा है तो इमीडिएटली आप कुछ ऐसा करें जिससे आपका वजन कंट्रोल हो जाए। वजन कंट्रोल होने से आपकी खर्राटे की समस्या कम हो जाए, क्योंकि वजन ज़्यादा होने से भी सांस लेने की परेशानी शुरू हो जाती है, जिससे खर्राटे आना शुरू हो जाते हैं। पांचवा जो उपाय है दोस्तों वो है सोने के तरीके में थोड़ा बदलाव लाना। अगर आप एक ही करवट में सोने की आदत है आपको तो इसको थोड़ा बदल लीजिए, क्योंकि एक ही करवट में सोने से खर्राटे की समस्या बढ़ जाती है। छठा जो उपाय है वो नाक को साफ रखना। दोस्तों, अक्सर नाक में गंदगी भरी रहती है जिसकी वजह से भी सांस के रास्ते में बाधा पैदा होती है, इसलिए अपने नाक को साफ हमेशा रखें। सातवां जो है, ठंडी चीज़ों का ज़्यादा सेवन करने से बचें, क्योंकि ज़्यादा ठंडी चीज़ों से गले में सिकुड़न पैदा होती है, जिससे सांस के रास्ते में बाधा पैदा होती है और खर्राटे की समस्या शुरू हो जाती है। आठवां जो उपाय है दोस्तों वह गर्म पानी। गर्म पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिए। सिर्फ खर्राटे ही नहीं, गर्म पानी तो वैसे भी एक औषधि के रूप में काम करता है। आपकी बहुत सारी प्रॉब्लम में, कफ वगैरह में भी बहुत अच्छा काम करता है। गर्म पानी पीने से आपकी गले की नलियां खुल जाती है और सांस आसानी से लिया जा सकता है, जिससे खर्राटे की समस्या नहीं होगी। नौवां जो है दोस्तों, बहुत लोगों को नींद की प्रॉब्लम होती है या कोई दूसरी प्रॉब्लम की वजह से वो हैवी डोज लेते हैं दवाइयों की। इन दवाइयों को लेने से भी आपकी जब गहरी नींद में चले जाते हैं तो खर्राटे की समस्या पैदा होती है। 10वां जो उपाय है दोस्तों वह शराब का ज़्यादा सेवन ना करें। हम तो आपको ये सलाह देंगे कि शराब का सेवन ना ही करें, लेकिन अगर आप शराब अल्कोहल लेते ही हैं तो उसको कम लें, क्योंकि ज़्यादा शराब लेने से हमारी बॉडी की मांसपेशियों को आराम मिलता है, जिनमें जीभ और गले की मांसपेशियां भी हैं। इसकी वजह से खर्राटों की समस्या पैदा हो जाती है, इसलिए शराब का सेवन कम से कम करें या ना ही करें। तो ये थे आज के हमारे कुछ उपाय दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको जरूर पसंद आएंगे। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक शेयर करें और कमेंट जरूर करें। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ दोस्तों, तब तक के लिए नमस्कार।